बोली सलोनी अदाएं मनमोनी, तेरी जैसी ब्यूटी किसी की भी नहीं होनी। ठंडे की बोतल में तेरा अपना तुझे गट गट मैं पी लूं। कोका कोला तू, शोला शोला तू। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। और अभी मैं आया हूँ अपने ट्रैक्टर को लेकर के मंदिर पर प्रसाद चढ़ाने के लिए, इसका पूजा पाठ करने के लिए। तो मैं प्रसाद चढ़ा देता हूँ। ये पास में मंदिर है, देखा मंदिर, और पीछे ट्रैक्टर है, दिखा दो। आ जाओ। मंदिर में प्रसाद चढ़ा दिया। अब एक जगह और भी चढ़ाना है मुझे। बहुत अच्छी फसल है, कट के निकल भी गई। अरे जब फार्म ट्रक साथ में हो तो दुनिया से 2 कदम आगे चलने की आदत पड़ जाती है। खुशियों को बोया, सपनों को उगाया। अभी हम पीछे वो लेकर के आए थे खैरों पैसे इसको, और इससे करें जुदाई। देखते हैं। मेरे देश की धरती मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती। मेरे देश की धरती
खेत गीला है, इस वजह से ट्रैक्टर लोड मार रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो को बस इतना ही, और इस वीडियो को अब यहीं पर एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरह के ब्लॉग वीडियो बनाते रहते हैं। और मिलते हैं आपसे नए ब्लॉग में। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।